दोस्तों, यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन में खांसी को एक बलगमी अमराज करार दिया गया है। यानी ये जो बलगम होता है, कफ होता है, कफ एक ह्यूमर होता है। यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन में 4 ह्यूमर होते हैं, उसमें से बलगम भी एक ह्यूमर है। तो इसके बढ़ जाने से जो है खांसी प्रोड्यूस होती है, जिसको प्रोडक्टिव कफ बोलते हैं। तो इस बलगम को एतदाल में लाने के लिए ऐसी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जाता है, ऐसी देसी दवाइयाँ इस नुस्खे में शामिल की जाती हैं जो इस बलगम को एतदाल में रख सकें, कम कर सकें। तो आइए जानते हैं पहली रेमेडी के बारे में। तो पहली रेमेडी दोस्तों है शहद। शहद के बारे में तो हर कोई जानता है। शहद मीठा और खुशबूदार होने के साथ साथ काफ़ी हेल्थ बेनिफिट्स भी रखता है। जब हम शहद को खाते